congratulations for winning this contest, this quiz today. So all the best. I'm taking Oracle deck and I'm just starting reading. So bilkul chupakar apni reading aap suniye please. And let's begin your reading, Seema brother. Let me take Oracle. I've taken Oracle deck and I am actually selecting the card now. So 1, 2, 3, 4, and 5 cards for you. Just give me one moment, Seema brother. Okay, so let's begin. Okay, first of all, Seema brother, time has come that you should look within yourself and around you to get the positive vibes, Seema brother, because the kind of work which aapko Hindi mein batana hai, English mein batana hai, so you just let me know. But currently I'm telling you in English. If it's okay, then fine. Otherwise, we can also go in Hindi. So, aap mujhe ek bar bata dijiye iska answer. Meanwhile, see my brother, what I'm saying that jo aapke, whatever you are traditionally following your goals, it could be your personal life, personal relationship and your career and all that. So when we are looking for the answer, okay, to Seema brother, jab looking jab hum answer dekhte hain ya hum kisi cheez ko pursue karte hain, to uske liye zaruri hai ki jab jo bhi aapke queries hoti hain ya jo bhi aapke goals par क्वेश्चन मार्क लगाते हैं वो आंसर्स आपको मिल जाएंगे अगर हम उनको ध्यान से चीज़ों को हैंडल करेंगे. सो डैट मीन्स वट एवर योर क्वेरीज आर रिगार्डिंग योर गोल्स, इट कुड बी पर्सनल, प्रोफेशनल, करियर वाइज और फिनेंशियल वाइज, यू विल फाइंड द आंसर विद इन द पैरामीटर ऑफ योर सर्कल ओनली, सीमा बिरादर. सो इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डैट यू शुड लुक फॉर द आंसर और मे बी डू इंट्रोस्पेक्शन, Seema brother, listen to your intuitions for your goals. And when we talk about intuition, they will never go wrong. So the kind of you have to seek, you have to really seek your answers, and that time has come to really seek the answer. Now the thing is that how you will progress regarding your goals, for that you have to start afresh. So you have to afresh the music of life, the music or maybe the effort which you are doing. So you have to soul searching, that is one aspect, Seema brother. Second is ek naye सोच के साथ, एक नई तरीके के साथ अगर आप चीज़ों को आउट ऑफ बॉक्स जो थिंकिंग होती है वो आपके लिए बहुत बहुत बेनिफिशियल रहने वाली है. कोई भी गोल्स हो, पर्सनल है, प्रोफेशनल है, फिनेंशियल है, उसमें एक नई सोच की बहुत सख्त ज़रूरत है आपको. और दैट मीन्स रिकिंडल करना चाहिए अपना, अपनी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट करना चाहिए, अपना चार्म जो होता है. जैसे फॉर एग्जाम्पल, सीमा ब्रदर, हम जॉब में इंटरव्यूज़ के लिए जाते हैं, वी हैव टू गिव प्रेजेंट our best to the interviewer or something like that you have to do regarding your goals. Ye pura applicable aapke personal life par bhi hai. The way you are handling your personal life, the way you are handling your career, the way you are handling, Seema brother, your day-to-day life, that also we get impact if you start doing a positive out-of-box thinking. Ye aapke liye bahut zyada handy and जरूरी है आपके लिए. तीसरी बात है कि जो पहले लॉस्ट एंड फाउंड का इंक्लिनेशन आपके लिए ज़रूरी है कि कभी कभी ऐसा होता है जीवन में हम कुछ खो देते हैं या हम उसको भूल जाते हैं, सीमा बिरादर, और फिर हम उसके तरफ ध्यान ही नहीं देते. तो ऐसा मत कीजिए. जब हम सोल सर्चिंग करते हैं तो आपको ये ज़रूर देखना चाहिए, एनालाइज जिसे करना चाहिए कि मेरी
अगर फॉर एग्जांपल अगर आप कोई गलती है तो ये गलती है तो क्यों है, और गलती अगर मैंने की है या कोई और कर रहा है तो क्यों कर रहा है, ये सारी चीज़ें आपको हैंडल करना चाहिए। आपको ये रियलाइज़ करना चाहिए कि शायद मैं ये चीज़ इस तरह से करती तो मुझे ज़्यादा फ़ायदा होता। तो ये है कि जो चीज़ एक तो दो तरीके हैं इस चीज़ को करने के, या तो फॉरगेट एंड फॉरगिव कर दीजिए, तो ये आपका इट्स योर कप ऑफ टी के व्हाट यू डिसाइड, या आप जो जो स्ट्रिंग्स हैं जो आपने छोड़ दिए हैं उनको एक बार उनको देखिए, वो स्ट्रिंग्स जो आपने छोड़े हैं वो आप उससे कोई फ़ायदा ले सकती हैं। और ये सारी चीज़ें आपके लिए एप्लीकेबल हर एक स्पेस में हैं, पर्सनल, प्रोफेशनल, फिनेंशियल एंड इवन डे टू डे। तो ये आप करके देखिए, दैट विल रियली रियली हेल्प यू, और इससे आपको हेल्प ही मिलेगी, क्योंकि क्या आपको एनालाइज आप जैसे होता है आपकी फनल बन जाएगी कि क्या चीज़ मुझे करनी है क्या नहीं करनी है, और जो करनी है उसको मुझे कैसे करना है। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपके लिए ज़रूरी है। आपके लिए ये भी ज़रूरी है कि अपना जो आपका मन है, जो आपके आइडियाज हो उनको फ्री फ्लो करना चाहिए, मतलब दिस इज द स्टार गेजिंग। अपने सपने आपको देखने चाहिए, बिल्कुल देखने चाहिए, लेकिन रियलिस्टिकली देखिए, और उनमें पाबंदी नहीं होनी चाहिए। सीमा बिरादर, तो पाबंदी का मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी सोचेंगे, पाबंदी का मतलब ये है कि अगर आपका कुछ काम जो पॉजिटिव है अगर आप वो करना चाहती हैं तो डेफिनेटली उसको फ्रीली एनालाइज कीजिए, किसी के डर से नहीं, किसी के कन्फ्यूजन से नहीं, कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। अपने आप पहले तो वो जो पॉजिटिविटी है अपने आप को रिवील कीजिए कि यस ये मेरा गोल है, ये मुझे करना है, और इस आइडिया को फ्रीली आपको फ्लो करना चाहिए अपने दिमाग में अपनी सिचुएशंस के हिसाब से। ये भी ज़रूरी है कि आउट ऑफ सिचुएशन तो आप नहीं जा सकती ना, जो आपकी सिचुएशन है उसको एनालाइज कर अपने आइडियाज़ को फ्री फ्लो होना आपके लिए ज़रूरी है। तो यहाँ पे चार चीज़ें आपके लिए निकल के आती हैं। पहली बात है कि जो आप पुराने जो आपको सक्सेस जहाँ पे नहीं मिली है या सक्सेस आपको मिली है, एक बार उसको विजिट करिए, रिविजिट कीजिए अपने पुराने गोल्स के ऊपर। दूसरी बात, सोल सर्चिंग कीजिए, दोबारा से सोच, अगर आप एक्शन लेनी है तो सोल सर्च करके आप एक्शन लीजिए, रिकिंडल कीजिए, और अपना चार्म अपनी पर्सनालिटी को थोड़ा सा अपलिफ्ट कीजिए। उसमें आप जानती हैं कि कैसे कर सकते हैं, स्किल डेवलपमेंट है या पॉजिटिव थिंकिंग है। इसके अलावा जो भी आपके पास क्वेश्चन है, एक बार आपको इंट्यूशंस अपने अपने इंस्टिंक्ट पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, और उसके लिए आपको अपने लिए ज़रूर समय निकालना चाहिए। तीसरी बात है कि जो भी आपके पास आइडियाज़ आते हैं उनको, जो भी रियलिस्टिक आइडियाज़ हैं अपनी सिचुएशंस के हिसाब से, अपने लाइफ पैटर्न के हिसाब से, उनको फ्री फ्लो, उनको दबाइए मत, उनको फ्री फ्लो होने दीजिए, और फिर उसका जो क्रक्स है, जो भी आउटकम है, जो समरी है, उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, और उसके बाद जो आंसर्स आपके पास आएंगे अपनी लाइफ में वो एक्चुअली आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तीसरी बात है, जो आप करना चाहती हैं सीमा बिरादर, उसको मैनिफेस्ट करना ज़रूरी है, और मैनिफेस्ट जब करेंगी और तभी चीज़ें आपके लिए, दिल से चीज़ों का चाहिए, दिल से उनको आपने इंटेंशन जो है ऑनेस्ट रखिए, पॉजिटिव रखिए और मैनिफेस्ट करिए। उसके बाद आपको ये हमेशा सोचना है कि मेरे जो गोल्स हैं वो ऐसे छोटे मोटे, यू आर नॉट फॉर ए स्मॉलर गोल्स, यू आर फॉर ए बिगर गोल्स, और बिगर गोल्स के लिए ना एक स्ट्रैटेजी होती है, एक प्लानिंग होती है आपकी, वो प्लानिंग करना भी आपके लिए ज़रूरी है। सो आपको थोड़ा टाइम लग सकता है, क्योंकि इट इज़ सेइंग वेट फॉर द विंटर्स, तो या तो आज अभी इमीडिएटली बिफोर द विंटर आपका जो चीज़ें जो आप कर रही हैं, जो सक्सेस आप देख रही हैं, वट एवर सक्सेस यू आर सीकिंग, यू विल अचीव विद इन वन मंथ और टू मंथ, जब तक विंटर्स हैं, विंटर्स खत्म होने तक आपको वो चीज़ मिल सकती है। या यहाँ पर ये भी इंडिकेशन हो सकता है, नेक्स्ट विंटर जब तक आप ये पूरा काम करेंगी, पूरा प्रोसेस आप करेंगी जो आपको बताया जा रहा है, उसमें भी टाइम लगता है, हर चीज़ में टाइम लगता है, तो आपको बाय द एंड ऑफ नेक्स्ट विंटर वेट, और विंटर शुरू होने से पहले वो आपका, सो दैट मीन्स आपको 9 months या 10 months लग जाएंगे, जब तक आइडियली जो आप सचमुच में जो मैनिफेस्ट कर रही हैं, जो सचमुच में आप चाहती हैं, वो आपके लिए मटेरियलाइज्ड हो जाएगा, वो आपके लिए सक्सेस में बदल जाएगा।
So this is it. Do you have any questions regarding this, or you have understood, or do let me know. And I have only half a minute for that. So थोड़ा सा summarize मैं कर देती हूँ. पहली बात है कि चीज़ों soul searching कीजिए और रिकिंडल कीजिए. आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग इज़ फॉर यू. और अपने आइडियाज़ को फ्री फ्लो होना ज़रूरी है बेस्ड ऑन योर सर्कमस्टांसेस. और थोड़ा सा एनालाइज कीजिए चीज़ों को लेकर. एंड वट एवर यू आर सीकिंग, आपको आंसर्स उसके ज़रूर मिलेंगे. हो सकता है आपको 9 months लग जाएं इसमें, बट अभी से तैयारी करेंगी तब जाके चीज़ें जो मैनिफेस्ट कर रही हैं वो आपके लिए डेफिनेटली सक्सेस लेकर आएगा. ये जो यूनिवर्स है और उसको कंट्रीब्यूट आपको करना होगा, उसको हेल्प करनी होगी, ताकि जो काम यूनिवर्स आपके लिए कर रहा है वो आपके लिए सक्सेस में बदल जाए. सो ऑल द बेस्ट. एंड दिस इज एप्लीकेबल फॉर एवरी स्पेस ऑफ योर लाइफ. सीमा बिरादर, पर्सनल, प्रोफेशनल, डे टू डे लाइफ, फिनेंशियल, वट एवर यू आर seeking in your life. Seema Brother, all the best and congratulations for winning.